दोस्तों देखिए, आज इस फौजी भाई के पत्नी का एनिवर्सरी होता है, इसीलिए यह महिला अपनी पति को सरप्राइज देने के लिए एटीएम से पैसे निकालने आती है। लेकिन यह फौजी भाई खुद ही अपनी पत्नी को सरप्राइज देने के लिए चले आते हैं। फिर यह अपनी पत्नी के पीछे चुपचाप खड़े हो जाते हैं। फिर लास्ट में इन फौजी भाई के पत्नी के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप भी हैरान हो जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप भी अपने प्यारे भोलेनाथ से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। फिर जैसे ही यह फौजी भाई अपनी पत्नी को बुलाते हैं तो इनकी पत्नी इन्हें देखकर बहुत खुश हो जाती है।